भारतीय कफ सिरप पर केंद्र का बड़ा फैसला। भारतीय कफ सिरप पर बीते दिनों उठे सवालों के बाद अब सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। इसे लेकर विदेश व्यापार महानिदेशालय DGFT ने सोमवार को एक अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना में कहा गया है कि बिना जांच और प्रमाण के कफ सिरप को निर्यात नहीं किया जा सकेगा। अधिसूचना के मुताबिक निर्यात किए जाने वाले उत्पाद के नमूने की सरकारी लैब में टेस्टिंग होगी। इसके बाद ही कफ सिरप को निर्यात करने की अनुमति दी जाएगी। आपको बता दें कि कफ सिरप के लिए नई व्यवस्था 1 जून से लागू हो जाएगी।